हेलो दोस्तों, टेक्निकल बेसिक्स चैनल में आप सभी को स्वागत है। अगर आप अंडर 60,000 रुपीज़ में पीसी बिल्ड करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम आ सकते हैं। इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। कैबिनेट में हमने एंडस्पोर्ट IC300TG मिड टावर गेमिंग कैबिनेट को चूज़ किया है। इस कैबिनेट में आप ATX, माइक्रो ATX और मिनी ATX मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। इसके फ्रंट में हमें 3 RGB LED फैन और बैक में हमें एक नॉर्मल LED फैन देखने को मिलता है। इसके साथ हमें ट्रांसपेरेंट टेम्पर ग्लास साइड पैनल देखने को मिलता है और इसके ऊपर हमें एंटी डस्ट फिल्टर देखने को मिलता है। इसके ऊपर और फ्रंट में हमें पावर लॉक अनलॉक बटन, रिस्टार्ट बटन, 3.0 USB पोर्ट, हेडफोन पोर्ट और ऑडियो पोर्ट और नॉर्मल USB पोर्ट और RGB LED चेंज मोड पोर्ट मिलता है। इस कैबिनेट में केबल मैनेजमेंट सपोर्ट करता है। ये कैबिनेट आपको अमेज़न में अराउंड 3,899 रुपीज़ में मिल जाएगा और इस कैबिनेट का डिलीवरी चार्ज बिल्कुल फ्री है, आप देख सकते हैं। इसके बाद हम मदरबोर्ड को चूज़ किया है। तो मदरबोर्ड में हमने गीगाबाइट का B360M गेमिंग HD मदरबोर्ड को चूज़ किया है। इसके साथ हमें LGA 1151 सॉकेट देखने को मिल जाता है जिसमें हमें इंटेल का 9th जनरेशन प्रोसेसर सपोर्ट करता है। इस मदरबोर्ड में हमें 2 DDR4 रैम स्लॉट, 3.0 USB स्लॉट, ग्राफिक्स कार्ड को लगाने के लिए PCIe एक्सप्रेस स्लॉट, AVG स्लॉट, ये सब देखने को मिलता है। इसके साथ हमें ऑडियो पोर्ट, USB पोर्ट, 3.0 पोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके साथ हमें कीबोर्ड, माउस पोर्ट, VGA पोर्ट, HDMI पोर्ट, पोर्ट 3.0, पोर्ट 3.1 USB पोर्ट, 2 नॉर्मल USB पोर्ट, 1 LAN पोर्ट, एक ऑडियो और माइक्रोफोन पोर्ट, ये सब मिल जाता है। और इस मदरबोर्ड आपको अमेज़न में लगभग 6,160 रुपीज़ में मिल जाएगा और जो कि पूरा फ्री डिलीवरी चार्ज में को मिलेगा। तो प्रोसेसर में हमने इंटेल कोर i5-9400F 9th जनरेशन डेस्कटॉप प्रोसेसर को चूज़ किया है। ये प्रोसेसर LGA 1151 सॉकेट को सपोर्ट करता है। इस प्रोसेसर में हमें 4.1 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर फ्रीक्वेंसी देखने को मिल जाता है, 6 कोर और 6 थ्रेड देखने को मिल जाता है और 9 MB का इंटेल स्मार्ट कैश मेमोरी देखने को मिल जाता है और 65 वाट TDP हमें इस प्रोसेसर में कंज्यूम होता है। इस प्रोसेसर के साथ कोई भी GPU नहीं आता है। अगर आप इस प्रोसेसर को लेंगे तो इसके साथ आपको एक अलग से GPU खरीदना होगा। तो इस प्रोसेसर अमेज़न में 12,245 रुपीज़ में मिल जाता है। इसके बाद हम रैम चूज़ किया है HyperX Fury Black 8GB CL15 DIMM DDR4 2400 MTS इंटरनल मेमोरी, जो कि अमेज़न में आपको 2,898 रुपीज़ में मिल जाएगा। इसके बाद हम हार्ड डिस्क चूज़ किया है WD का WD10EZ EX1TB इंटरनल हार्ड ड्राइव, जो कि आपको अमेज़न में 3,169 रुपीज़ में मिल जाएगा। इसके बाद हमने Asus का Cerberus GeForce GTX 150 Ti 4GB OC एडिशन DDR5 गेमिंग ग्राफिक्स कार्ड को चूज़ किया है, जिसके फ्रंट में कूलिंग के लिए 2 फैन देखने को मिल जाता है और इसके पीछे हमें डिस्प्ले पोर्ट 1.4, HDMI पोर्ट 2.0, DVI पोर्ट D इतना ही मिलता है। और ये ग्राफिक्स कार्ड आपको अमेज़न में करीब 14,748 रुपीज़ में मिल जाएगा और ये ग्राफिक्स कार्ड गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। तो CPU कूलर हमने चूज़ किया है कूलर मास्टर हाइपर H410R कूलर CPU कूलर, जो कि बहुत ही अच्छा CPU कूलर है और एक बजट सेगमेंट में बहुत ही अच्छा CPU कूलर है, जो कि आपको अमेज़न में मिलेगा 1,660 रुपीज़ में। इसके फ्रंट में हमें 8GB LED फैन देखने को मिलता है। हम CPU कूलर पेस्ट को चूज़ किया है कूलर मास्टर जेल थर्मल पेस्ट को, जो कि आपको अमेज़न में 415 रुपीज़ में मिल जाएगा। इसके इतने सारे कंपोनेंट भी पावर ज़्यादा लेगा तो हमें एक अच्छा पावर सप्लाई की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमने कूलर मास्टर वाट लाइट 100 वाट पावर सप्लाई को चूज़ किया है। तो अगर आप इन सब कंपोनेंट को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप इन सब कंपोनेंट को वहां से खरीद सकते हैं। आपको कोई वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगले वीडियो।